बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल जोलॉजी बाय आफ्ताब अकरम। और आज का हमारा टॉपिक है फाइलम इकाइनोडर्मेटा कि फाइलम इकाइनोडर्मेटा क्या है और इसके बारे में हम पढ़ेंगे आज। ठीक है, इकाइनोडर्मेटा ये नाम क्यों रखा गया, पहले हम ये पढ़ते हैं। इकाइनो मीन्स स्पाइनी। ठीक है, मतलब इसकी बॉडी पर स्पाइंस होंगे। इसकी बॉडी एक्सटर्नल जो इसकी एपिडर्मिस है, इसकी जो स्किन है उस पर स्पाइंस होंगे। मोस्टली इसके जितने मेंबर्स हैं उनके अंदर क्या है, उनकी बॉडी पर स्पाइंस होते हैं। जैसे सियरचन, उसकी बॉडी पर स्पाइंस होती हैं। ठीक है, इस तरह। और ये जो डर्मा कहते हैं, डर्मेटा वर्ड निकला है डर्मा से। डर्मा मीन्स स्किन, यानी स्पाइनी स्किन मीन्स इस तरह के जानवर जिनकी स्किन स्पाइनी हो उसको हम बोलेंगे इकाइनोडर्मेटा। अब ये नहीं है कि जो पार्क्यूपाइंस हैं वो भी स्पाइन स्किन्स रखते हैं, लेकिन वो तो मैमल्स हैं। ठीक है, इस तरह आपने ये नहीं कहना कि अब जितने स्पाइन स्किन्स वाले होंगे वो सारे के सारे इकाइनोडर्म्स में आएंगे, ऐसा नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास ये जो इकाइनोडर्मेटा है, इसके अंदर 5000 स्पीशीज़, तकरीबन 5000 जो लिविंग स्पीशीज़ हैं इस वक्त वो इस फाइलम के अंदर आती हैं। ठीक है, 5000 स्पीशीज़ हैं। और ये क्या है, ट्रिप्लोब्लास्टिक। हम ये बहुत पहले पढ़ चुके हैं कि इकाइनोडर्म्स, फिर बाद में हेमिकोऑर्डिएट्स और कोऑर्डिएट्स, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक और सीलोमेट्स हैं। ठीक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक और सीलोमेट्स हैं। और इसमें शीजोसीलस बनती है, यानी कि एनस जो है वो पहले बनती है, माउथ बाद में बनता है, यानी कि जो ब्लास्टोपोर है वो डेवलप कर जाता है एनस में। ठीक है, तो इस तरह ये जो इकाइनोडर्म्स हैं ये सीलोमेट्स हैं। ठीक है, अब ये भी याद रखना है कि ये सीलोमेट्स किस तरह की, यानी कि इसमें शीजोसीलस बनती है जो कि कोऑर्डिनेट्स के साथ रिजेंबल करती है। अगला टॉपिक है रिजेंबलेंस वाला, वो भी इसी में कवर हो जाएगा। आपको जब ये समझ आ जाएगी तो आप खुद ही रिजेंबलेंस समझ जाओगे कि इसका दूसरे के साथ अफिनिटीज, यानी इकाइनोडर्म्स की अफिनिटीज मतलब उसकी रिजेंबलेंस क्या है दूसरे फाइलम्स के साथ। ठीक है, ये सीलोमेट्स होती हैं और इसकी बॉडी कवर्ड होती है एपिडर्मिस से, यानी कि एपी लिखा हुआ है अकेला मैंने की। ठीक है, एपिडर्मिस से कवर्ड होती है इसकी बॉडी। और ये जो एपिडर्मिस यानी कि स्पाइनी होती है इसकी एपिडर्मिस। नेक्स्ट है इसका जो एंडोस्केल्टन है वो कैल्शियम का होता है, कैल्केरियस एंडोस्केल्टन। इसका एंडोस्केल्टन कैसा होगा, यानी कैल्केरियस यानी कैल्शियम का बना होगा इसका एंडोस्केल्टन, और वो स्पाइनी होगा। ठीक है, स्पाइनी यानी कि स्पाइंस की तरह का होगा, यानी कि जैसे हमारी तो बोन्स है ना बकायदा, इस तरह इनका कोई बोन्स नहीं होगी, लेकिन वो स्पाइनी होगा। और वो मीजोडर्मली ओरिजिनेट, ये कहाँ से ओरिजिन होता है, मीजोडर्मली। यानी कि अगर हम इसकी डेवलपमेंट देखें तो डेवलपमेंट में जब मीजोडर्म बनती है, मीजोडर्म से ही इसका एंडोस्केल्टन बनता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं मीजोडर्मली ओरिजिनेट, इनका एंडोस्केल्टन होता है। नेक्स्ट होते हैं ये रहते कहाँ पे, इनका हैबिटेट कैसा है। ये एक्चुअली सी में ज़्यादातर रहते हैं, समुद्रों में ज़्यादातर ये रहने वाले जानदार हैं, लेकिन इनके अंदर समुद्रों में कहाँ पे रहते हैं, बॉटम में। ठीक है, सी बॉटम पे रहते हैं और मोस्टली फ्री लिविंग होती हैं, फ्रीली मूव करते हैं। जैसे स्टारफिश जो होती है वो फ्रीली मूव कर रही होती है, स्टारफिश भी इसी के मेंबर है। ठीक है, वो फ्रीली मूव कर रही होती है और अक्सर वो जुड़ी भी होती है। ठीक है, इस तरह यानी कि मोस्ट जो होते हैं फ्री लिविंग होती हैं, लेकिन जब वो जुड़ते हैं तो सी बॉटम में चले जाती हैं। नेक्स्ट क्या चीज़ है, इनके अंदर जो बॉडी शेप्स, इनकी जो बॉडी शेप की बात करें अगर हम, ये जो बॉडी शेप है ये तो हो सकती है फ्लैटेंड हो सकती है, जैसे बिस्किट की तरह की। ठीक है, बिस्किट की तरह फ्लैटेंड, या तो फ्लैटेंड शेप हो सकती है या स्टार शेप। ठीक है, या फिर इलोंगेटेड, तीन तरह की शेप हो सकती है, या तो बिल्कुल ही फ्लैट, या फिर स्टार शेप जैसे स्टारफिश होती है ऐसे स्टार शेप, या फिर इलोंगेटेड शेप हो सकती है। फ्लैटेंड शेप के अंदर आते हैं, एग्जाम्पल आती है केक अर्चन की। ठीक है, किसकी एग्जाम्पल आती है, केक अर्चन की। केक अर्चन जो है वो किस में आता है, फ्लैटेंड, यानी कि इसकी शेप जरा फ्लैट होती है। ठीक है, इसलिए इसका नाम केक यानी केक की तरह की। ठीक है, तो नेक्स्ट है हमारे पास स्टार शेप में आती है स्टारफिश। स्टारफिश में मैं आपको ये बता दूं जो इसका शॉर्ट आर्म, एस फॉर शॉर्ट। अब ये स्टार शेप भी दो तरह की हैं, यानी कि अक्सर शॉर्ट आर्म वाली हैं और अक्सर लॉन्ग आर्म वाली हैं। जो शॉर्ट आर्म वाली है उसकी एग्जांपल आती है स्टारफिश, जो लॉन्ग आर्म वाली है उसकी एग्जांपल आती है ब्रिटल स्टार्स। ठीक है, हैं दोनों ही स्टारफिश ही, लेकिन कुछ शॉर्ट आर्म्स यानी कि जो उसकी बॉडी आर्म्स होते हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर मैं बनाऊँ अगर, ठीक है, ये क्या है, स्टारफिश है सपोज। ठीक है,
ये स्टारफिश है। अब अक्सर के ये शॉर्ट आर्म्स होंगे, अक्सर के लॉन्ग आर्म्स होंगे, ठीक है। शॉर्ट आर्म्स वाले को स्टारफिश, लॉन्ग आर्म्स वाले को हम कहेंगे ब्रिटल स्टार्स। ओके, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, इसके अंदर जो एक बहुत ही मेजर इसका जो करैक्टर है एक, वो है इसका वाटर वेस्कुलर सिस्टम। यानी कि इसके अंदर वाटर वेस्कुलर सिस्टम कैसे चलता है, यानी कि इसके अंदर वाटर का सिस्टम कैसा होता है। वाटर का सिस्टम इसके अंदर समझने के लिए मैं यहाँ पर एक डायग्राम बनाई हुई है, ये डायग्राम समझते हैं। ये डायग्राम में क्या है, ये जो इसका एक ये पार्ट है, इसका ये बॉडी है, ये मैंने एक स्टारफिश जो है ना, स्टारफिश ये उसके आर्म्स है स्टारफिश के। यहाँ पर मैंने आर्म इस तरफ को नहीं बनाया, बस मैंने वो थोड़ा सा बना दिया, लेकिन ये ज़रा ज़्यादा बना दिया ताकि आपको समझ आ सके। अच्छा, ये जो इसका ऊपर वाला पोर्शन ये वाला है, इसको हम कहते हैं मैड्रीपोराइट। इसको हम क्या बोलते हैं, मैड्रीपोराइट। ये जो मैड्रीपोराइट है ये इसकी ऊपर वाली साइड पे होता है। सपोज कि ये स्टारफिश है, ये इसकी ऊपर वाली साइड है, ये नीचे वाली, इसके नीचे वाली साइड में माउथ होता है, जिसको हम कहते हैं, इसको हम बोलते हैं यानी कि ओरल साइड। यानी कि इसके नीचे वाली साइड कौन सी होगी, ओरल साइड, जहां पर माउथ होगा ओरल साइड, और जो इसके ऑपोजिट ऊपर वाली साइड उसको हम बोलते हैं जो जहां पर ये लगा हुआ है ऊपर, उसको बोलते हैं, हम कहते हैं एब ओरल साइड। इसके ऑपोजिट एब ओरल साइड, एब ओरल, ठीक है। यानी कि एब ओरल या एब ओरल समझने के लिए, ठीक है। ओरल के एब ओरल, इसके ऑपोजिट ये वाली ओरल, ये एब ओरल। इसकी एब ओरल साइड पर एनस होता है, ठीक है। ऊपर एनस, नीचे माउथ, ठीक है। ये अपने माउथ के जरिए ये अब कोई है क्या है जिस सबस्ट्रेटम है उस पर ये चिपक जाती है ऐसे अपने माउथ के थ्रू, ठीक है। यानी कि वहाँ से ना वाटर को सक करती है तो माउथ से चिपक जाती है इस तरह। तो ये इस तरह अपने माउथ के थ्रू यानी कि किसी सबस्ट्रेटम के साथ जुड़ने में भी हेल्प आउट मिलती है इसको। जैसे यहाँ पर लिखा है ना सी बॉटम, यानी कि सी बॉटम में ये रहती हैं, वहाँ पर ये इस तरह रहते हैं। अगर ये फ्रीली मूव करते हैं फिर वो कैसे मूव करते हैं, और इसमें कोई वाटर वेस्कुलर सिस्टम है वो पढ़ते हैं। अब इसका जो ऊपर वाला हिस्सा है वहाँ पर एक क्या होता है, इस तरह पाइप लाइक स्ट्रक्चर, उसको हम बोलते हैं मैड्रीपोराइट। मैड्रीपोराइट से वाटर इंटर होता है। ये मैंने ये जो एरो लगाए हुए ये वाटर का सर्कल है, पूरा वाटर इंटर होता है। और ये एक यहाँ पर एक कैनाल है, ये एक पूरी नाली है गोल, इसको हम बोलते हैं रिंग कैनाल। इसको रिंग कैनाल बोलते हैं। इस रिंग कैनाल से साइड्स को नालियाँ निकलती हैं, कैनाल्स निकलती हैं, ठीक है। उनको हम बोलते हैं रेडियल कैनाल्स। ये क्या है, रेडियल कैनाल, ये भी रेडियल कैनाल, ये भी रेडियल, ये भी रेडियल। इस तरह रेडियल कैनाल्स यानी कि जितने आर्म्स होंगे हर आर्म के अंदर एक रेडियल कैनाल रन करेगी, ठीक है। रेडियल कैनाल्स जाएंगी और रेडियल कैनाल्स के अंदर वाटर चला जाएगा। पहले वाटर यानी कि मैड्रीपोराइट के थ्रू कहाँ आ जाएगा, रिंग कैनाल में। रिंग कैनाल से वाटर मूव करेगा किसमें, रेडियल कैनाल में। रेडियल कैनाल से ये जो मैंने पोर्शन बनाए हुए हैं, एक ये है, उससे नीचे पॉइंट है छोटा सा, ठीक है। एक ये वाला पोर्शन, उसके नीचे छोटा सा पॉइंट है, इसको हम बोलते हैं, ये जो ऊपर वाला पॉइंट है, ऊपर वाला हिस्सा, इसको हम कहते हैं एम्प्यूला। ज्यादा हो तो एम्प्यूली, एक हो तो एम्प्यूला। यानी कि फिर वाटर एम्प्यूला में आ जाएगा या एम्प्यूली में। एम्प्यूली से ये जो नीचे पोर्शन उसको बोलते हैं ट्यूब फीट, फिर वो ट्यूब फीट से आउटसाइड बॉडी रिलीज हो जाएगा। यानी कि मैड्रीपोराइट से आएगा, फिर रिंग कैनाल में, रिंग कैनाल से रेडियल कैनाल में, रेडियल कैनाल से एम्प्यूला में, एम्प्यूला से ट्यूब फीट में, ट्यूब फीट से आउटसाइड द बॉडी। ये इसका एक पूरा मैकेनिज्म है, यानी कि इसका वाटर वेस्कुलर सिस्टम जो है इसके अंदर, यही इसका सर्कुलेटरी सिस्टम है। कोई ऐसा वेल डेवलप जैसे हमारे अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम है वैसा कोई नहीं है, इनके अंदर यही इसका सर्कुलेटरी सिस्टम है। अब इसका फ़ायदा क्या है इनको, इसका पहला फ़ायदा ये है कि इसके अंदर जो एक्सक्रीटरी वेस्ट होते हैं वो निकल जाते हैं, पहला पॉइंट, ठीक है। मींस यही इनका एक्सक्रीटरी सिस्टम है। नो एक्सक्रीटरी ऑर्गन, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है नो एक्सक्रीटरी ऑर्गन, नो रेस्पिरेटरी ऑर्गन। मतलब इनमें ना तो अगर इनमें बॉडी ऑर्गन्स की बात करें तो इनमें ना तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है ना ही एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, ठीक है। बस इसमें क्या है, इनके अंदर जो डाइजेशन के लिए होती है चीज़ें कुछ, मीन्स इनके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट होता है,
रिप्रोडक्शन यानी कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम प्रेजेंट होता है, ठीक है। नो ब्रेन, ब्रेन नहीं होता, बाद में इधर आते हैं, ठीक है। पहले अभी ये कंप्लीट करें। ये जो ट्यूब फीट यानी कि यही इनका सर्कुलेटरी सिस्टम, यही इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम और यही इनका एक्सक्रीटरी सिस्टम। एक्सक्रीशन भी इसी के जरिए, गैसेस एक्सचेंज भी इसी के जरिए, ठीक है। तो और एक और फंक्शन, लोकोमोटरी फंक्शन भी इसी में। फॉर एग्जाम्पल, जब यहाँ से वाटर नीचे को आएगा ना ट्यूब फीट से, तो ये सपोज कि यहाँ पर ट्यूब फीट लगे हुए हैं नीचे, ये इसके आर्म्स हैं, ठीक है। यहाँ पर ट्यूब फीट लगे हुए हैं, जब ये पानी इधर से नीचे उतरेगा जोर से तो इसको फोर्स मिलेगी ऊपर को जाने को, ठीक है। इस तरह ये लोकोमोट करते हैं इस वाटर की मदद से। ये जो वाटर इस यहाँ पर सर्कुलेट कर रहा है, ये था इनका वाटर वेस्कुलर सिस्टम, जो बहुत इंपॉर्टेंट है इनके अंदर। इनका बेसिक कैरेक्टर है ये एकाइनोडर्म्स का, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है इनके अंदर रिप्रोडक्शन, यानी कि इनके अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होती है। अगर हम इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स की बात करें तो दोनों मेंबर्स यानी मेल और फीमेल अलग अलग होंगे। हर्मैफ्रोडाइट हम पीछे पढ़ चुके हैं ना बहुत सारे, जैसे अर्थवर्म हर्मैफ्रोडाइट था, यानी कि दो मेल और फीमेल दोनों ही उसके अंदर थे। लेकिन इसमें रिप्रोडक्शन तो होती है, लेकिन सेक्सेस सेपरेट, सेक्सेस क्या होते हैं, सेपरेट होते हैं। और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है। फर्टिलाइजेशन क्या होती है, एक्सटर्नल, इंटरनल नहीं होती है, एक्सटर्नल, क्योंकि ये वाटर में रहते हैं। आपको पता है एक्वेटिक इन्वायरमेंट के अंदर जो जानवर रहता है उनके अंदर ऑलमोस्ट एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है। नेक्स्ट हमारे पास है, जब एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो जाती है तो इनकी बॉडी सिमेट्री कैसी होती है। मतलब हम पीछे सिमेट्री पढ़ी है ना, दो तरह की सिमेट्री होती है, एक रेडियल सिमेट्री, एक बाइलेटरल सिमेट्री, दो तरह की सिमेट्री पढ़ी थी। अब यहाँ पर इनकी सिमेट्री कैसी होगी। अगर हम स्टारफिश की बात करें तो वो तो रेडियल सिमेट्री आ रही है, तो इनको हमने पीछे नाइडेरिया से पहले क्यों रखा, रेडियल सिमेट्री की वजह से उनको पहले रखना चाहिए था। और अगर इनमें बाइलेटरल है तो बाइलेटरल हमें नज़र तो आ नहीं रही, ठीक है। बाइलेटरल तो वो होती है ना जिसकी एक साइड पे माउथ हो और एक साइड पे एनस हो, इलोंगेटेड बॉडी हो, ठीक है, इस तरह। लेकिन यहाँ पर क्या है, जो इनका अडल्ट है, अडल्ट फार्म, उसके अंदर रेडियल सिमेट्री है। जो इनकी लार्वा फार्म है उनके अंदर बाइलेटरल सिमेट्री है। जो इनकी लार्वा फार्म है, यानी कि अगर हम इनकी डेवलपमेंट की बात करें तो डेवलपमेंट इनकी कॉर्डिएट्स के साथ मैच करती है। अडल्ट फार्म इनकी इन्वर्टिब्रेट्स के साथ मैच करती है। मतलब ये इन्वर्टिब्रेट्स और कॉर्डिएट्स के दरमियान में लिंक है, ये दरमियान में कड़ी है इन्वर्टिब्रेट्स और कॉर्डिएट्स के दरमियान। अब रेडियल सिमेट्री अडल्ट्स के अंदर, जो इनका अडल्ट होगा, जो इनका जो फुल ऑर्गेनिज्म होगा उनके अंदर रेडियल सिमेट्री, जो बाइलेटरल है उनके अंदर, लार्वा के अंदर बाइलेटरल सिमेट्री। अब लार्वा, इनके अंदर दो तरह के लार्वी बनते हैं, एक होता है बाइपिनेरिया लार्वा, एक होता है ब्रेक्यूलेरिया लार्वा। बाइपिनेरा और ब्रेक्यूलेरिया, ये दोनों लार्वा की अगर हम बात करें, ये दोनों लार्वा रिजेंबल करते हैं क्वाड्रेट के साथ। क्वाड्रेट्स ये आगे आएंगे, ठीक है। क्वाड्रेट्स के बारे में हम पढ़ेंगे, यानी कि क्वाड्रेट्स जिसमें इंसान भी आ जाता है, फिशेस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स, ये सारे क्वाड्रेट्स हैं, ठीक है। यानी कि क्वाड्रेट्स के अंदर जो रिजेंबलेंस है वो इनकी वजह से है। अगर हम इनकी लार्वल स्टडी करें, इनकी एम्ब्रियोलॉजी स्टडी करें या इनकी डेवलपमेंटल बायोलॉजी स्टडी करें, तो इनकी डेवलपमेंट के अंदर सारा क्या आ जाता है, मतलब जानदार जो हैं वो क्वाड्रेट्स के साथ मैच करते हैं। यही रीज़न है कि जो अब सी अर्चन जो है, इसकी एग्जांपल है, एक इकाइनोडर्म की एग्जांपल है सी अर्चन। सी अर्चन को हम डेवलपमेंटल बायोलॉजी में बहुत स्टडी करते हैं, क्योंकि उसके बहुत सारे कैरेक्टर्स, उसकी डेवलपमेंट के बहुत सारे कैरेक्टर्स जो हैं वो इंसान के साथ भी मैच करते हैं और वर्टिब्रेट्स के साथ मैच करते हैं। नेक्स्ट इनका रिप्रोडक्शन भी हो गई, और इनका है नेक्स्ट लास्ट है नो ब्रेन, यानी कि इनके अंदर ब्रेन नहीं होता, बल्कि इनके अंदर क्या होता है, नर्व का नेटवर्क होता है, सिर्फ एक रिंग ऑफ नर्व होता है। जैसे यहाँ पर रिंग केनाल है ना, यहाँ पर इसका रिंग, एक नर्व्स का एक रिंग होगा, उसको हम बोलते हैं नर्व का रिंग, यानी कि इसी की मदद से ये इनकी कोऑर्डिनेशन होती है। कोई स्पेशलाइज्ड ऑर्गन नहीं है। यही वजह है, अगर हम इनकी ऑर्गन्स की बात करें तो इनके ऑर्गन्स तो इतने वेल डेवलप नहीं है अडल्ट के अंदर, तो इनको एकाइनोडर्म्स को क्वाड्रेट्स के करीब क्यों रखा फिर, ठीक है। इसी तरह यानी कि इनके कुछ करैक्टर्स ऐसे हैं जो इनवर्टिब्रेट के साथ मैच करते हैं, कुछ करैक्टर्स ऐसे हैं जो वर्टिब्रेट्स के साथ मैच करते हैं। इनवर्टिब्रेट्स के साथ करैक्टर्स अब देख लें, इनके अंदर बॉडी ऑर्गन्स इतने वेल डेवलप नहीं है, इसका मतलब इनवर्टिब्रेट्स के अंदर भी बॉडी ऑर्गन्स इतने वेल डेवलप नहीं होते। जबकि अगर हम क्वाड्रेट्स की बात करें, इनके अंदर डेवलपमेंट जो है, इनकी जो लार्वा बनता है, ठीक है, वो ज़बरदस्त है जैसा क्वाड्रेट्स में बनता है, ठीक है। ये था इनका करैक्टर।
और इनके अंदर यानी कि ये अफिनिटीज विद कोऑर्डिनेट्स, ये भी टॉपिक कवर हो गया। नेक्स्ट मिलती हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेक्चर के साथ। और एक और चीज़ याद आ गई, इनमें रीजनरेशन भी होती है, ठीक है, रीजनरेशन, ठीक है, यानी कि जो रीजनरेशन यानी कि अपनी बॉडी पार्ट्स को रीजनरेट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये स्टारफिश है, इसका ये आम एक टूट गया, पीछे 3 आम बच गए, तो ये अपना टूटा हुआ आम दोबारा बना लेगा, रीजनरेट कर लेगा। रीजनरेशन एबिलिटी इनके अंदर बहुत ज़्यादा होती है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए।